गेट भी खोले गए हैं। स्पिलवे गेट भी पानी का लेवल बढ़ने के कारण खोलने पड़े। वैसे तो उसका 527 का लेवल था और वो अचानक पानी ज़्यादा आने के कारण एडमिनिस्ट्रेशन को जो स्टेप लेना पड़ा। स्पिलवे गेट भी पानी का लेवल बढ़ने के कारण खोलने पड़े। वैसे तो उसका 527 का लेवल था और वो अचानक पानी ज़्यादा आने के कारण एडमिनिस्ट्रेशन को जो स्टेप लेना पड़ा। वैसे तो उसका 527 का लेवल था और वो अचानक पानी ज़्यादा आने के कारण एडमिनिस्ट्रेशन को जो स्टेप लेना पड़ा।